Hello friends, this is Ashish Bigba from Holy Home, going to teach SST class 8 chapter number 2 natural resources. इसका मतलब क्या होता है? भूमि संसाधन, ठीक है? Resources का मतलब होता है साधन, ठीक है? हम लोग पैराग्राफ वाइज पढ़ेंगे. सबसे हम लोग नंबर 1 लैंड रिसोर्सेस. Land is a natural resource and gift of nature. It is the prime and vital resources for man. We use land for different purposes such as cultivation of crops, grazing of animals, mining, setting up industry. Man has been using land since its aboriginal stage. Thus, we see that there is difference in land use pattern from one region to another and from one country to another. The basis of difference is human needs and requirements. Today, we vast forest areas and grasslands are being cleared and turned into agricultural lanes owing to the seeds of growing population and increasing the need of foodlands. And in turn, agricultural land is also undergoing transformation due to urbanization. It has been given away to industries and industrial settlements. Land covers only 30% of the total area of the earth. The remaining 70% part of the earth is not suitable for habitation due to severe climate conditions for unfavorable topography. The vast desert of grassland of Asia and Africa, tropical forests of South America, Africa, Southeast Asia, and also the other polar region are scarcely populated. Numerically, it has only 10% of total population. About 66% of the total population of the world is confined to subtropical and mid-latitudinal zones. The availability of arable land, that is, land suitable for cultivation, is yet very limited. Okay. भूमि प्रकृति का एक प्राकृतिक और मुफ्त उपहार है. यह मुख्य और महत्वपूर्ण संसाधन है. हम भूमि का उपयोग फसलों की खेती, पशुओं की चराई, खान उद्योगी की स्थापना जैसे विभिन्न प्रयोजनों के लिए करते हैं. आदमी अपने आदिवासी चरण के से जमीन का उपयोग कर रहा है. इस प्रकार हम देखते हैं कि भूमि का उपयोग के रूप में एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र तथा एक देश से दूसरे देश में अंतर है. इस अंतर का आधार मानव एक जरूरतों की आवश्यकताओं है. आज विशाल वन क्षेत्र और घास के मैदान साफ किए जा रहे हैं और आबादी तथा अनाज की बढ़ती आवश्यकता के कारण कृषि भूमि में बदल रहे हैं. शहरीकरण के कारण कृषि भूमि में परिवर्तन हो रहा है. इससे उद्योगों और औद्योगिक बस्तियों को रास्ता दिया है. भूमि में कुल क्षेत्रफल का केवल 30% भाग शामिल है. पृथ्वी के शेष 70% भाग कठोर जलवायु देश दशाओं अथवा प्रतिकूल स्थलाकृति के कारण निवास के लिए उपयोग नहीं है. एशिया और अफ्रीका का विशाल मरुस्थल, दक्षिण अमेरिका और उष्णकटिबंधीय वनों अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया यानी यह ध्रुवीय क्षेत्र की आबादी लगभग नहीं है. आबादी के कुल संख्या का मात्र 10% ही होते हैं. संसार की कुल जनसंख्या का लगभग 66% उपयोक्षण कंटिबेशन और मध्य आकांक्षीय क्षेत्र तक सीमित है. कृषि योग्य भूमि की उपलब्धता यानी खेती के लिए उपयोग भूमि अभी तक बहुत सीमित है. ठीक है. लैंड यूज पैटर्न, भूमि उपयोग प्रतिरूप. Land is put to many different uses: agriculture, forestry, grazing of animals, human settlements, construction of roads and etc., railway etc. भूमि का कई प्रकार के उपयोग में लाया गया है. कृषि, वनिकी, पशुओं को चराने की प्रक्रिया, मानव बस्ती आदान प्रदान तथा रेलवे निर्माण आदि. ठीक है. This is the commonly termed land use. The land use pattern, that is proportion of land but to different uses, change from region to region and also in the same region from time to time. Some regions have a higher proportion of land under forest and others which may
have higher proportion of land under cultivation of or other human activities. Man continually puts land into different uses according to his economic needs and social cultural requirements. Several factors determine the land use pattern of a country or a region. Physical factors are the slope of the land or topographic drainage of the land, availability of water, nature of rocks and minerals present. Rocky lands with soil cover are not suitable for cultivation or grazing by animal. Means of transportation, economic condition of people, mood of life of the people and population density are important social economic factors that influence the land use pattern of a country. For example, the regions having developed means of transportation use land to the maximum benefits of the their people. Trans-Siberian Railway has completely changed this once backward and underdeveloped region into an advanced and developed one. Okay. इसे आमतौर पर भूमि प्रयोग के रूप में ही जाना जाता है. भूमि का उपयोग का तरीका अर्थात भूमि के विभिन्न प्रकार विभिन्न क्षेत्रों के परिवर्तन और एक ही क्षेत्र के समय समय पर कुछ क्षेत्रों में वनों के नीचे भूमि का अधिक हिस्सा होता है. कुछ क्षेत्रों में खेती के लिए अथवा अन्य मानवीय गतिविधियों अधिक मात्रा में होती है. मनुष्य अपनी आर्थिक आवश्यकताओं और सामाजिक सांस्कृतिक आवश्यकताओं के अनुसार भूमि का विभिन्न उपयोगों में बदलता रहता है. अनेक कारक किसी देश या क्षेत्र में भूमि उपयोग के तरीके को निर्धारित करते हैं. भौतिकी कारक भूमि के दलान या स्थलकृमित भूमि का निवास, पानी की उपलब्धता, चट्टानों की प्रकृति और खनिजों की उपस्थिति है. पतली मिट्टी वाली पथरीली भूमि जानवरों द्वारा खेती या चराई के लिए उपयोग नहीं होता. परिवहन के साधन, लोगों को आर्थिक स्थिति, लोगों के जीवन के तरीके और जनसंख्या का घनत्व महत्वपूर्ण सामाजिक उद्धरण के लिए. जिन क्षेत्रों में परिवहन का साधन विकसित हो चुके हैं उनके लिए लोगों को अधिकतम लाभ के लिए भूमि का उपयोग किया गया है. साइबेरियन रेलवे ने इन पिछड़े और अविकसित क्षेत्रों के आधुनिक और विकसित रेलवे में पूरी तरह बदल दिया है. ठीक है. लैंड यूज इन इंडिया. द टोटल ज्योग्राफिकल एरिया ऑफ इंडिया इज अबाउट 3030 मिलियन हेक्टर्स, but the figure about land use are available for only 305 million hectares. About 43% of land area of the country accounts for the plain and there provides opportunity for cultivation. About 30% of the account or for mountain. Bharat ka kul bhaugolik kshetra 330 million hectare hai, lekin bhumi ka upyog se sambandhit aankro keval 305 lakh hectare mein uplabdh hai. Desh mein lagbhag 43% भूमि क्षेत्र समतल है और इसमें परिवर्तन को 30% की खेती का अवसर मिला है. दिस प्रोवाइड नेचुरल ब्यूटी एज फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ एंड माउंटेन इकोलॉजिकल बैलेंस. द प्लेटू कवर अबाउट 27% ऑफ द टोटल लैंड टोटल एरिया. प्लेटूज आर द storm house of minerals, cover forests and arable lands. Mountains, plateaus and plains also have river valleys that provides favorable location, land and climate condition for human habitation. The total area of India is 3.28 million square kilometers. Land use data, however, are available only for about 39% of the area. Of this, 46% is net shown area. Forest cover 22%, cultivated wasteland 5%, fallow land 8%, permanent pasture 4%, and not available for cultivation 14%, and miscellaneous trees crops 1% for the total area. According to the above description, the land under the permanent pasture is very low, only 4%.
This shows the tremendous pressure of livestock population on agricultural land. Fallow and occupies 8% fallow land is farmland that is left uncultivated to help the soil regain the nutrients used by crops. If the fallow land is included under the cultivated area, the total cropland area is of the in-country increased to 54%. In order to maintain the ecological balance and healthy environment, it is desirable that we have to raise the underland under forest. Some countries like Japan and USA have 5% of forest area. Okay. ये वन और वन्य जीवन के रूप में प्राकृतिक सुंदरता प्रदान करते हैं और परिस्थितियों संतुलन बनाए रखते हैं। पठार कुल क्षेत्रफल का लगभग 27% है। पत्थरों, खनिजों और भंडार घर है। जंगलों और कृषि योग है कवर। पर्वतों, पत्थरों तथा मैदानी इलाके में नदियों, घाटियों भी है जो मानव निवास स्थानों के लिए उपयोग स्थान भूमि तथा मौसमी स्थितियों उपलब्ध करती है। भारत का कुल क्षेत्रफल 3.28 मिलियन वर्ग किलोमीटर है। भूमि का उपयोग के लिए आंकड़ों केवल 93% क्षेत्र में उपलब्ध है। इसमें 40% खेती योग है, 22% वन खेती योग बंजर भूमि 5% है। बंजर भूमि 8%, स्थायी चरगाहों के खेती 14% और विविध वृक्षों फसलों के लिए उपलब्ध नहीं है। कुल क्षेत्रफल 1% है। उपयोगकृत विवरण के लिए अनुसार स्थायी चरगाह के नीचे भूमि बहुत कम है। केवल 4% कृषि भूमि पर पशुओं की अत्यधिक दबाव से पाला जाता है पता चलता है। प्रति भूमि 8% है। प्रति भूमि वह कृषि भूमि है जो फसलों द्वारा उपयोग में लिए जाने वाले पोषकों के पुनः प्राप्त करने में मदद करने के लिए बेहद रह जाती है। यदि बंजर भूमि कृषि क्षेत्र के अंतर्गत शामिल की जाती है तो देश में कुल फसल एवं क्षेत्रफल बढ़कर 54% हो जाती है। पारिस्थितिक संतुलन और स्वयं पर्यावरण को बनाए रखने के लिए ये जरूरी है कि हमें जंगल के नीचे भूमि को जंगल में बढ़ाना चाहिए। जापान, निकोबार, कमान जैसे कुछ देशों में भी वनों के प्रतिशत बहुत अधिक है। सोइल रिसोर्सेस। सोइल इज नेचुरल बॉडी डेवलप्ड बाय द नेचुरल फोर्सेस एक्टिंग ऑन ए नेचुरल मटेरियल्स। इट प्रोवाइड्स the medium for the growth and support of plants. Since plants are the primary source of the food, man and animals, soil is natural resource of prime importance. Man needs soil to grow crops, fodders and timbers. Soil is renewable, the indispensable natural resources. It is water rock materials consisting of organic matter, moisture and air between its minute soil particles. Soil is comprised of minerals, matter such as sand and clay, humus, small and varying amount of air and water and living organisms such as small worm, bacteria and fungi, etc. A good soil contains the various ingredients in such proportion that makes it well suited for growth of plants such as a soil is said to be fertile. The quality of soil for supporting plant life is called fertility. Okay. Soil resources. मिट्टी प्राकृतिक तत्वों पर कार्य करने वाले प्राकृतिक बलों द्वारा विकसित एक प्राकृतिक शरीर है। यह पौधे के विकास और समर्थन के लिए माध्यम प्रदान करता है। चूंकि वनस्पति मनुष्य और पशुओं के लिए भोजन के प्रमुख क्षेत्र है, इसलिए मिट्टी प्रमुख महत्व का एक प्राकृतिक क्षेत्र है। मनुष्य को फसलों, चारा और लकड़ी विकसित करने के लिए मिट्टी की जरूरत होती है। मिट्टी एक अक्षय अपहृत प्राकृतिक संसाधन है। ये एक विखंडित चट्टानों पदार्थ है जिसमें कार्बनिक पदार्थ नमी और हवा के सूक्ष्म ठोस कणों के बीच होते हैं। मिट्टी में खनिज पदार्थ जैसे रेत और मिट्टी धारण हवा और पानी की छोटी और बदलती मात्रा और जीवित जीव
जैसे छोटी कीड़ों, बैक्टीरिया और फंगस आदि शामिल हैं। अच्छी मिट्टी में ऐसे अनेक तत्व मौजूद होते हैं जो पौधों की ओर वृद्धि के लिए उपयोग होते हैं। ऐसे मिट्टी का उपयोग कहा जाता है वृद्ध जीवन के समर्थन देने के लिए। मिट्टी का गुणवत्ता को उर्वरता कहा जाता है। ए सोइल इज इन विच प्लांट्स डू नॉट ग्रो प्रॉपर्ली इज सेड टू बी इनफर्टाइल। जिस मिट्टी में पौधे ठीक से नहीं उगते हैं उन्हें बंजर कहते हैं। सोइल ऑफ इंडिया, इंडिया का मिट्टी, सोइल। द सोइल ऑफ इंडिया हैव बीन क्लासिफाइड इनटू डिफरेंट वेज ऑन द बेसिस ऑफ देयर नेचर एंड कैरेक्टर, ऑन द बेसिस ऑफ देयर जीनियस, कलर, कंपोजिशन एंड लोकेशन। द इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च ICAR हैज क्लासिफाइड इंडियन सोइल इनटू 8 ग्रुप्स। ओके, भारत का मृदा को उपयोग प्राकृतिक और संभव के आधार पर सूचना प्रौद्योगिकी के अलग अलग रूपों में विभाजित किया गया है। भारत कृषि अनुसंधान परिषद के भारतीय मृदा को 8 समूहों के में वर्गीकृत किया गया है। नंबर 1, अलुवियल सोइल। द फाइन पार्टिकल्स ऑफ रॉक मटेरियल्स कैरीड इन सस्पेंशन एंड डिपॉजिट ऑन लैंड बाय रिवर कैरी इज कॉल्ड अलुवियल, अलुवियम। जलोढ़ मिट्टी, जिसे अलुवियम सोइल कहते हैं, जलोढ़ मिट्टी के जलोढ़ मिट्टी कहा जाता है। भारत में ये मिट्टी सबसे अधिक उत्पाद है। हालांकि नाइट्रोजन और कार्बनिक तत्वों में कमी है, लेकिन पोटेशियम, कैल्शियम और फॉस्फेट खनिज की मात्रा अधिक है। ये विशाल भारतीय मैदानों, नदी घाटियां, तटीय मैदानों और डेल्टा में पाया जाता है। इन भूमि पर अधिकतर अनाज, गेहूं, चावल, मक्का, दालों उगाई जाती हैं। ब्लैक सोइल। The black soil is called because of their dark color due to high content of humus, iron oxide. It is also called black cotton soil as it is suitable for cotton crops. काली मिट्टी को इसलिए बुलाया जाता है क्योंकि उनके गहरे रंग का रंग उष्णता तथा ऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है। इसे काली कपास की मिट्टी भी कहा जाता है क्योंकि ये कपास का फसल के लिए उपयुक्त है। ब्लैक सोइल हैज बीन फॉर्म इनटू सीटू बाय वेटरिंग ब्रेकअप एंड डिकम्पोजिशन ऑफ द बेसाल्टिक रॉक्स ऑफ लावा प्लेटू। दे आर दस रिलेटेड टू द पेरेंट रॉक। इट बिकम्स थिकली एंड हैवी विद टू मच ऑफ मॉइस्चर। हाउएवर ए वेटर बिकम्स ड्रायर, इट डेवलप्स डीप क्रैक। द ब्लैक सोइल आर डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर द डेक्कन ट्राइब ऑफ महाराष्ट्र, वेस्टर्न महाराष्ट्र, पार्ट ऑफ कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, गुजरात एंड तमिलनाडु। उपेक्षित टूटने और लावा पत्थर की बैसल्टी चट्टानों के उपगठन द्वारा काली मिट्टी का गठन किया गया है। इस प्रकार वे जनक शैल से संबंधित है। ये बहुत अधिक नमी के साथ चिपचिपा और भारी हो जाता है, लेकिन जैसे जैसे मौसम सूख जाता है उसमें गहरी दरारों आ जाती है। काली मिट्टी महाराष्ट्र, पश्चिम मध्य प्रदेश, कर्नाटका के कुछ हिस्से, आंध्र प्रदेश, गुजरात और तमिलनाडु के डेक्कन क्षेत्र में वितरित की जाती है। रेड और येलो सोइल। दिस सोइल इज डिराइव्ड फ्रॉम द वेटरिंग ऑफ ग्रेनाइट एंड जीनियस रॉक्स इन हाई एंड मॉडरेट rainfall region. It is also called because their color that shows different shades of red, brown or yellow. It is due to high content of iron compounds. This soil contains calcium but is deficient in phosphorus, lime, potassium and organic matter, humus. It is derived from the coal crustine rocks. The soil contains calcium but are deficient in potassium, humus and phosphorus. Wheat, millet, cotton, potatoes and coarse grains are widely grown in this soil. This soil covers extensive area of peninsular India in Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Orissa and uplands of Assam, Meghalaya and Tripura. ये मिट्टी ग्रेनाइट तथा शेल के उच्च तथा मध्यम वर्षा क्षेत्र के उपक्ष के उत्पादन होते हैं। इनका रंग भी लाल, भूरे या पीले रंग का होता है। ये लोहे यौगिकों
की उच्च सामग्री कारण है। इस मिट्टी में कैल्शियम तो होता है, लेकिन उसमें फॉस्फोरस, लाइम, पोटाशियम और ऑर्गेनिक तत्व की कमी होती है। द्रव धारण, ये पुरानी क्रिस्टल चट्टानों से प्राप्त होता है। मिट्टी में कैल्शियम होता है परंतु पोटाशियम है और फॉस्फोरस की कमी होती है। इस मिट्टी में गेहूं, बाजरा, कपास, आलू और मोटे अनाज व्यापक रूप से उगाए जाते हैं। इस मिट्टी में केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा तथा आसाम, मेघालय और त्रिपुरा में उच्च भूमि क्षेत्र शामिल है। लैटरल सोल, इट इज टाइपिकल सोल ऑफ द ट्रॉपिकल रीजन विथ हैवी सीजनल रेनफॉल विच प्रमोट्स लीचिंग ऑफ सोल। द ऑर्गेनिक मैटर, नाइट्रोजन, फॉस्फेट एंड कैल्शियम आर लो इन दिस सोल, वाइल आयरन ऑक्साइड एंड पोटास आर इन एक्सेस। हेंस इट इज पुअर एंड इट नीड टू बी इनरिच विथ फर्टिलाइजर्स। लैटरल सोल इज वाइडली कट ए ब्रिक्स फॉर यूज ऑफ हाउस कंस्ट्रक्शन। This soil has mainly developed in higher areas of Peninsular Plateau on Western Ghats, the Chota Nagpur Plateau in South Bihar and Meghalaya. Cotton, rice, wheat, pulses, tea and coffee are grown in this soil. Cashew nuts are also grown in Kerala in red laterite soil. Okay, laterite soil. ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के एक खास मिट्टी है जहाँ भारी मौसम वर्षा होती है और इस मिट्टी के निकक्षलन के सहायता मिलती है। कार्बनिक पदार्थ, नाइट्रोजन, फॉस्फेट और कैल्शियम इन मात्रों में कम होते हैं, जबकि लोहा ऑक्साइड और पोटाश अधिक होता है। इस प्रकार इस अवरकों को समृद्धि करना होगा। पोटाश मिट्टी के व्यापक रूप में घर निर्माण का उपयोग के लिए ईंटों के रूप में काट दिया जाता है। ये मिट्टी मुख्यतः प्रायद्वीप पठार के ऊंचे क्षेत्रों में विकसित हुई है। पश्चिम घाटों पर छोटा नागपुर पत्थर में दक्षिण बिहार और मेघालय मिट्टी के कपास, चावल, दालों, चाय और काफ़ी उगाई जाती है। लाल नेटाइट मिट्टी में केरल एक एसुनाइट उगाई जाती है। लीचिंग, The term leaching refers to the removal of the soluble substance such as humus and bases from the topsoil by rainwater percolating through the soil pores. The material leach out accumulated in subsoil. Leaching is intense in humid climates. Leaching शब्द का अर्थ है मिट्टी के छिद्रों से निकलने वाले वर्षा जल द्वारा मिट्टी की ऊपरी मिट्टी में घुलनशील पदार्थों जैसे हैं और अधिक और आधारों के हटाना, सामग्री उप मिट्टी के संचित बाहर निकर्षण आर्द्र जलवायु में थ्रिव हैं। ओके, डेजर्ट और एरिड सोइल। द डेजर्ट सोइल इज सैंडी, अल्कलाइन एंड पोरस। इट रेंज फ्रॉम रेड टू ब्राउन इन कलर। इन सम एरियाज सॉल्ट कंटेंट इज वेरी हाई ड्यू टू ड्राई क्लाइमेट, हाई टेम्परेचर एंड एसिडेटेड इवेपोरेशन। The lack of moisture and humus content. They are deficient in nitrogen, matter and humus. Arid soil is developed in western Rajasthan, runoff Kanch and parts of the Haryana and Punjab. Registani mitti sandy, kshetriya aur chidrapurn hai. Ye lal se bhura rang hota hai. Kuch kshetron mein namak ki matra bahut adhik hoti hai. Shushk jalvayu, uch tapman aur tatvi vashpan ke karan इन्हें आर्द्रता एवं धारण तत्व की कमी होती है। नाइट्रोजन, जनयुक्त पदार्थ और धारण में भी कमी है। शुष्क मिट्टी विकसित की है पश्चिमी राजस्थान में कुछ है, कच्छन तथा हरियाणा और पंजाब के कुछ हिस्से में भी बारे में बताया जाता है। सेलिन सोइल, दिस इज नोन एज उर्सा सोइल। इट कंटेन लार्जर पोर्शन ऑफ सोडियम, पोटाशियम एंड मैग्नीशियम एंड thus they are poor and infertile and thus not support any vegetative growth. They occur in arid and semi-arid area. They are most visible in western Gujarat deltas of eastern coast and Sundarbans of West Bengal. Ursa, इसे ursa मिट्टी के रूप में भी जाना जाता है। इसमें सोडियम, पोटाशियम और मैग्नीशियम का बहुत बड़ा हिस्सा होता है और इसलिए ये कमजोर और अनुर्वर होते हैं।
और किसी भी वनस्पति विकास का समर्थन नहीं करते हैं। ये शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्र में पाए जाते हैं। पश्चिमी गुजरात, पूर्व तट के डेल्टा और सुंदरबन में ये बड़े पैमानों पर पाए जाते हैं। PTN organic soil. These are found in areas of heavy rainfall and high humidity where there is good growth of vegetation. ये भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ पेड़ पौधे का अच्छा विकास होता है। So large amount of dead organic materials accumulated in soil. This gives a rich humus and organic content to the soil. Hence they are peaty and organic soil. मिट्टी में इतनी बड़ी मात्रा में मृत कार्बनिक पदार्थ जमा हो जाते हैं, यह मिट्टी का समृद्ध है और कार्बनिक सामग्री देता है, इसलिए यह पीट और जैविक मिट्टी है। इट अगर्स वाइडली इन नॉर्थन पार्ट ऑफ बिहार, साउथर्न पार्ट ऑफ उत्तराखंड एंड कोस्टल एरिया ऑफ वेस्ट बंगाल, उड़ीसा एंड तमिलनाडु। ये बिहार के उत्तरी भाग, उत्तराखंड के दक्षिणी भाग और पश्चिम बंगाल, उड़ीसा तथा तमिलनाडु के तटीय क्षेत्र में व्यापक रूप से पाया जाता है। फॉरेस्ट सोइल इन माउंटेनियस एरिया वेयर सफिशिएंट रेनफॉल इज अवेलेबल, फॉरेस्ट सोइल इज फॉर्म इन द फॉरेस्ट एरिया। दिस सोइल इज वेरी वेरी इन कलर एंड टेक्सचर। दिस इज लोमी एंड सिल्टी ऑन वैली साइड्स एंड कोर्स ग्रेन इन द अप स्लोप। In the snow-bound areas of the Himalayas, they experience denudation. The soil found in the valley regions are fertile for the cultivation of rice and wheat. जिन पर्वत क्षेत्रों में पर्याप्त वर्षा होती है, वहाँ वन भूमि बनती है। इस मिट्टी का रंग और बनावट अलग अलग होते हैं। ये घाटी की ढलाओं पर चिकनाई और रेशमी है और ऊपरी ढलानों में मोटे अनाज का है। हिमालय के कुछ हिमच्छादित क्षेत्रों में इन्हें विखंडित होने के का अनुभव होता है। वादी क्षेत्रों में पाए जाने वाली मिट्टी चावल और गेहूं की खेती के लिए बहुत उपयोग है। सोइल इरोशन मीन्स द रिमूवल ऑफ सोइल बाय नेचुरल एजेंट्स सच एज वाटर एंड विंड एंड ऑल्सो एज अ रिजल्ट ऑफ ह्यूमन एंड एनिमल इंटरफेरेंस। इट टेक्स हंड्रेड ऑफ थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स फॉर सोइल to form its mag, it may take few seconds for topsoil to be destroyed. मृदा अपधारण के अर्थ है प्राकृतिक करकरों जैसे जल और वायु द्वारा मिट्टी को हटाना और मनुष्य तथा पशुओं के हस्तक्षेप के परिणाम रूप है। मिट्टी बनाने के हजारों साल लग जाते हैं, परंतु मिट्टी को नष्ट होने के कुछ सेकेंड लग जाते हैं। फास्ट ग्रोइंग पॉपुलेशन, रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, रैपिड एडवांसिंग टेक्नोलॉजी, एक्सेसिव डिगिंग फॉर मिनरल्स एंड मेटल, डिस्ट्रक्शन ऑफ ग्राजिंग लैंड्स फॉर ह्यूमन सेटलमेंट, एक्सेसिव यूज ऑफ फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, इंटेंसिव फार्मिंग एंड ओवर ग्राजिंग ऑफ पेस्टोर लैंड हैव बीन एक्सेलरेटेड सोइल इरोशन एंड डिसर्टिफिकेशन बाय ह्यूमन एक्टिविटीज। फिजिकल फैक्टर्स इंक्लूड द ग्रेटेस्ट लॉस ऑफ सोइल It caused by erosion, the wearing away of topsoil by the action of rain and wind is called soil erosion. Water erosion occurs chiefly in steep slopes. Each raindrop strikes the soil in with considerable force and moves a few particles of soil downhill. This is known as plateau erosion. And even a smooth flow of rainwater on the sloping farmland washes the thin layer of topsoil. It washes thin sheets of soil. This is called sheet erosion. Following a heavy downpour, water runs off carries off much topsoil, forming channels down the slope. Okay. तेजी से बढ़ रही जनसंख्या, तीव्र औद्योगिकरण, तेजी से विकसित होने प्रौद्योगिक खनिजों और धातुओं की अत्यधिक खुदाई मानव बस्ती के लिए चराई भूमि का विनाश, कीटनाशकों और अत्यधिक प्रयोग, सक्षम खेती का चरागाह भूमि का उत्तरीचाई ने मानव गतिविधियों द्वारा भूमि का क्षरण और मरुस्थलीकरण किया है। भौतिक
कर्क रोग में मिट्टी के सबसे अधिक नुकसान होता है, कटाव के कारण होता है। बारिश और हवा कार्रवाई से ऊपरी मिट्टी को दूर करने के लिए मिट्टी का संरक्षण कहा जाता है। पानी का संरक्षण मुख्य खड़ी ढलानों पर होता है। प्रत्येक बरसात की बूंदों मिट्टी के काफ़ी कमजोर से मारती है और पहाड़ों में मिट्टी के कण घूमती हैं। इसे छोटे का कटाव कहा जाता है। ढलान खेत पर बारिश के पानी का एक भी और चिकनी प्रभाव ऊपरी मिट्टी के एक पतली परत को धोता है। ये मिट्टी की पतली चादर धो है, इसे शीत इरोशन कहा जाता है। भारी बारिश के बाद अब पानी के बहाव में के से काफ़ी ऊपरी मिट्टी निकलती है जो ढाल के नीचे नहरें बनाती है। If the water volume and the flow speed continue increase, the channels turn into huge deep gullies. This is called gully erosion. A region thus defaced by gullies is called badlands. Example, ravines, Chambal Valley are known as all over the world. Wing erosion occurs chiefly in dry region, that is desert and semi-desert. The topsoil in dry region becomes loose and powdery, and it is easily blown away by the wind. यदि पानी का मात्रा और प्रभाव की गति लगातार बढ़ती रहती है तो वाहिका बड़ी गहरी गली में बदल जाती है, जिसे गली का संरक्षण कहते हैं। इस प्रकार विकृत भी गली वाले क्षेत्र में बुरी भूमि कहा जाता है। उदाहरण के लिए चंबल घाटी के लिए गुफाएं विश्व भर में प्रसिद्ध है। शुष्क क्षेत्र के मुख्य रूप से हवा का अरक्कन होता है, यानी रेगिस्तान और अधक्षण क्षेत्र में की उत्तरी मिट्टी ढीली और चूर्ण बन जाती है और आसानी से हवा के झोंके से उड़ जाती है। ओके, सोइल कंजर्वेशन, सब मैटर ऑफ सोइल कंजर्वेशन। ओके, सोइल को हम कंजर्व कैसे करेंगे, ठीक है, उसको कैसे बचाएंगे, ठीक है। मल्चिंग, देयर आर बेयर ग्राउंड बिटवीन प्लांट्स इज कवर्ड विद लेयर ऑफ ऑर्गेनिक मैटर लाइक स्ट्रो, इट हेल्प अस टू रिटेन सोइल मॉइस्चर। ओके, पौधे के बीच नंगी जमीन के स्ट्रो जैसे जैविक पदार्थ की परत से ढका दिया जाता है। ये मिट्टी के नमी को बनाए रखने में मदद करता है। काउंटर बैरियर्स, स्टोन ग्रास सोल आर यूज्ड टू बिल्ड बैरियर्स अलोंग काउंटर्स, ट्रेंचेस आर मेड इन फ्रंट ऑफ द बैरियर्स टू कलेक्ट वाटर। पत्थर घास मिट्टी रूपरेखा के साथ बाधाओं को निर्माण करने के लिए उपयोग किया जाता है। खाइयों पानी झटका करने के लिए बाधाओं के सामने बनाई जाती हैं। रॉक डैम, रॉक डैम आर पील अप टू स्लो डाउन द फ्लो ऑफ वाटर, दिस प्रिवेंट गिलीस एंड फर्चर सोल लॉस। पानी के बहाव को धीमी करने के लिए चट्टानों ढेर हो जाती हैं, जिससे आसानी से गिलस जाती है और मिट्टी की और अधिक क्षति नहीं होती। टेरेस फार्मिंग, दिस आर फाउंड ऑन द स्टीप स्लोप सो दैट द सरफेस आर अवेलेबल टू ग्रो क्रॉप्स, दे कैन रिड्यूस सरफेस रन ऑफ सोइल इरोशन। ये सीढ़ी ढलानों पर बने हैं ताकि फसल उगाने के लिए स्पष्ट सतह उपलब्ध हो, वो सतह को कम कर सके और मिट्टी का सक्षम कम कर सकते हैं। इंटरक्रॉपिंग, डिफरेंट क्रॉप्स आर ग्रोन इन अल्टरनेट रोज एंड शोन एट डिफरेंट टाइम्स टू प्रोटेक्ट द सोइल फ्रॉम रेन वॉश। मिट्टी को वर्षा से बचाने के लिए विभिन्न फसलों को बारी बारी से पंक्तियों के उगाया जाता है तथा विभिन्न समय पर बोया जाता है, ठीक है। काउंटर प्लाउइंग आर पैरेलल टू द parallel to the counters of hill slope from a natural barrier for water to flow down the slope. एक पहाड़ी ढलान की आकृति से समांतर जुताई करने के लिए के पानी का ढल पर बहाने के लिए एक प्राकृतिक अवरोध बनता है।
shelter belt. In the coastal and dry regions, rows of trees are planted to check the wind movement to protect soil. तटवी और शुष्क क्षेत्रों में मिट्टी को बचाने के लिए हवा की गति रोकने के लिए वृक्षों की कतारों लगाई जाती है।